जंगल के एक बड़े पेड़ पर एक घमंडी तोता मोती रहता था। मोती के रंग बिरंगे पंख और बोलने की कला पर उसे बहुत गर्व था। वह हमेशा छोटे पक्षियों का मजाक उड़ाता और खुद को सबसे खास समझता। एक दिन उसी पेड़ की डाल पर एक छोटी गौरैया चिया आई। चिया ने मोती से पूछा, यह पेड़ बहुत ऊंचा है, क्या मैं यहाँ घोंसला बना सकती हूँ? मोती ने हंसते हुए कहा, तुम्हारे जैसे छोटे पक्षी को इतनी ऊंचाई पर घोंसला बनाने का क्या मतलब? नीचे जाकर रहो। चिया ने उसकी बात पर ध्यान नहीं दिया और मेहनत से घोंसला बनाना शुरू कर दिया। कुछ दिनों बाद तेज तूफान आया। मोती का घोंसला, जो बहुत कमजोर था, उड़ गया और वह घबराकर इधर उधर उड़ने लगा। चिया ने मोती को आवाज दी, आओ मेरे मजबूत घोंसले में शरण लो। मोती शर्मिंदा होकर चिया के घोंसले में आ गया। तूफान के बाद मोती ने कहा, मैंने हमेशा दूसरों को छोटा समझा, लेकिन आज तुमने सिखाया कि समझदारी और मेहनत ही असली ताकत है।